एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एक गरीब लकड़हारा रहता था। उसके पास एक पालतू बंदर था जो उसका सच्चा दोस्त था। लकड़हारा रोज जंगल में लकड़ी काटने के लिए जाता था और बंदर उसकी मदद करता था। एक दिन अचानक से लकड़हारा पेड़ से गिर गया। वो बेहोश हो गया, उसकी हालत गंभीर हो गई। बंदर ने देखा और तुरंत गांव की ओर भागा मदद मांगने के लिए। गांव के लोग तुरंत जंगल में पहुंच गए और उन्होंने तुरंत लकड़हारा को इलाज के लिए गांव में ले गए। लकड़हारा की जान बच गई। उस दिन से गांव के सभी लोग बंदर की समझदारी और दोस्ती की तारीफ करने लगे।